राउंड के होने अब तक भाई का तहरीर से इस्तेमाल किया जाता है। राजा भाई 7799 का तय दिन से इस्तेमाल किया जाता है। Ready for it. Ready? 3, 2, 1, go! हमारा सब प्रोग्राम जो 2 के सब बंद हो चुका है। डीजे 10 बज गया, 10 बजे तक हमको परमिशन था, सब खत्म हो चुका है। अभी मैं थोड़ा मस्जिद में बैठा हूँ आगे कब्रिस्तान की मस्जिद में। हमारे साथ में ये सब लोग हैं और समीर भाई क्या बोलते फिर ऊपर कैसे मचाने गए? अभी अपने को मचाने का ना भाई दरगाह तो दरगाह पे जाने को आएगा गाइस, अपने सरकार के बस तो जाना ही है। अभी जाएंगे ऊपर का जो सीन है गाइस, आपको पूरा दिखाऊंगा गाइस, पूरा आप लोग अंत तक देखना, मचाना। और देख सकते हैं आप हमारी हालत, बाल देख रहे, ये बाल देख रहे मेरी। चलो गाइस मिलता हूँ आपको मैं खाना खाने, अभी भी भूख भी लगी है, या तो पहले खाना खाता हूँ, उसके बाद आपको खाना खाने के बाद मिलता हूँ। सो फैम में बाय। सो गाइस अभी हम लोग नहीं उसमें किया। सो गाइस अभी हम लोग सब खाने में सब खा चुके हैं। अभी हम जा रहे हैं ऊपर, सब लोग तो भी आ रहे थे, सब लोग बाय भाई बोलते हमको भी आना है, सब आओ। चलो गाइस चलते, तो भाई हम लोग इधर से चल रहे हैं, अभी स्टार्ट दिखते रहना गाइस। रुक जाइए बस का बोल 2 मिनट मेरा भाई अभी 2 मिनट रुक जाओ। यही है भाई साहिल अगला से। चलो गाइस मिलता हूँ आप लोगों को थोड़ी देर के बाद। सो शाम
अरे चलो आ जाओ, आज तो एकदम बहुत मजा आने वाले। चलो कोई चलो पब्लिक चलिए रे भाई, रोड में गाने बज रहे। अभी अभी 12 बजे हम चलना स्टार्ट किए। अभी हम लोग गाइस ज़्यादा नहीं, आधे 1 घंटे में पहुंच जाएंगे। अभी आराम करके जाएंगे। इसलिए हम लोग नाच के पूरा थक चुका हूँ। अभी आऊँगा, आराम से जाऊँगा। चलो अभी सब लोग जा रहे हैं, सब इधर, सब भाई लोग इधर है। चल भाई हमारी हेलो गाइस, तो अभी हम लोग चल रहे ऊपर ही। हाँ तो भाई हम लोग जा रहे हैं मामा भांजे सरकार। तो अभी हम लोग का चादर आएंगे। अभी हम लोग का चादर उधरी है। ये चादर हमारे दोस्त लोग लेके आएंगे, भाई लोग चादर लेके आएंगे। अरे भाई आगे देखिए क्योंकि चादर पेश होएगा भाई 2 बजे के 2:30-3 बजे गैस चादर पेश होएगा। भाई तो बहुत सारा पत्थर है, हम लोग उसमें भीड़ जा रहे हैं। तो गाइस देखिए अभी हम लोग आगे चलते हैं। चलते रहो। करके बेचता तो देखता भी था। हाँ मैं देखता था लगातार। चलो चलते रहो, मचाते देखते रहो। मिलता हूँ आपको आगे। बाय। सो वही पहुंचे, ये पसीने देख सकते हैं कैसा गिर रहा है। पूरा गाइस, पूरा कपड़ा गीला हो चुका है। ये भी अपने भाई लोग क्या एकदम बोले तो एकदम थक चुका हूं। अभी जाने का, अभी हम लोग मस्तान में पहुंचे। पहले दरगाह पे जाता हूँ, इसके बाद जाऊँगा मामा। लंबा है गर्मी बहुत है एकदम। देख कपड़ा भी पूरा सब गीला हो गया। पानी भी नहीं पीते, इसके बाद जाते हैं। इसके बाद मिलते हैं एकदम। बहुत मिनट लगी ऊपर चलने में, हालत खराब हो गई। बहुत थक गया हूँ। अभी जाके सीधा अभी आगे भी आराम करने गए। देख सकते इधर पसीना पूरा और पूरा बोलते हो गाइस, पूरा कपड़ा गीला हो चुका है। अभी हम लोग से 1 घंटा लगा ऊपर तक यहाँ तक आने में। सुबह जो चैनल पर पहली बार है प्लीज़ सब्सक्राइब किए जाना, बेल आइकन दबा देना। आपको इसी हम 8 कुंटल लाते रहेंगे, दिखाते रहेंगे। सुबह देख सकते हैं आधे लोग उधर बैठे, 3-4 लोग उधर बैठे, मैं इधर अकेला बैठा हूँ। देख सकते सब इधर ही है। आपको इधर का नज़ारे दिखाता हूँ कैमरा। हाँ देख सकते। अरे भाई तो भाई हमको दिखाना भाई, यूट्यूबर आए भाई। भाई तो हालत खराब हो चुकी है, पूरा पसीना गाइस आपको मिलता हूँ मैं बाद में। सो वही बाय बाय। एकदम बोले तो बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, लेकिन सो नहीं सकता। अभी सूख जाऊँगा तो फिर चादर पेश नहीं कर पाऊँ, इसलिए नहीं सो रहा। अब इधर समझ के देखो क्या कर रहे थे। बैठे नींद आ रही कि नहीं आ रही है गाइस। एकदम आँख में पूरी भाई 2 दिन से सोया नहीं हूँ। कल भी नहीं सोया, कल रात पूरा काम किया। फिर आने के बाद घर पे सिर्फ 2 घंटा सोया, ऑफिस काम पे लग गया। अभी भी नींद ही आ रही है। सब इधर बैठे ही लेते थे, सब बैठ के अपने मजे भी ले रहे। इधर मैं आराम से आराम कर रहा हूँ। नींद दिख रही है गाइस, नींद पूरी तभी पूरा होने चादर पे सोने के बाद अरे भाई गाइस लोग क्या दिखा रहे, कुछ भी आ गए, कुछ भी दिखाते रहते। क्या मालूम क्या दिखा रहे लोग, भाई लोग भी होटल में। वाह एकदम फुल मजे। रोज आपको मिलता हूँ चादर पेश लोग जा रहे थोड़ा घूमने के लिए। उधर बैठे बैठे नींद आ रही थी। अगर सो जाते तो फिर अलग ही सो हो जाता है। जा रहे घूमने, थोड़ा घूम के आते। तो अभी तक हमारा चादर भी नहीं निकला। 2 बजे बोले थे, 2 बज के 2:30 बज गए। देखते भी कभी निकलता है। क्या खाए थे, कह दे अकेले खाएगा इस लोग। भाई तुझसे कितने बार पूछे तू, नहीं मैं मेरा माल ला जाऊँ। मेरा माल वो माल नहीं यार, फिर कौन सी माल? वाले इसके पास भी माल है, देखो इसके पास भी माल है। सरली क्या नाम है तेरे माल का? ये इधर देखो बोलता है वो इसका है ना, बोलते मेरा नाम पागल है। पागल है भाई थी सरली। हाँ सही में गाइस, सल्ली किसको भी मिली कमेंट करो।
बिलाल भाई ढूंढ रहे। बिलाल इसको कब से ढूंढ रहे, मिल नहीं रही, गायब हो गई है मुंबईया। अरे तो एक ब्लॉगर फॉलो करो गाइस। देखो गाइस लोबान ब्लॉगर को फॉलो करो, सब्सक्राइब करो, फॉलो तो इंस्टा भी करो। मैं को भी ढूंढो। मैं एक तो ट्राट कैमरा करो यार है चाहते निकल जा रहे, पेश कर गए थे। पहले जाएंगे मामा सरकार पे, उसके बाद जाएंगे भांजे पे। दोनों क्लिप आपको दिखाऊंगा, पूरा देखना। ये हमारे छोटे फरहान, बड़े फरहान, ये छोटे फरहान। वही सभी हमारा चादर आ गया बाहर, अभी जाते। भाई हट जाओ भाई, साइड हो जा, साइड हो। पकड़ना ही चादर पेश कर। ताज करिए। अरे तीन उधर के सुबह भी मामू सरकार पे जा रहे पेश करने सबका। मेरे भाई लोग देखेंगे। पढ़ते रहो। हम पहुंच चुके नीचे, आ चुके। तो बस हमारा ब्लॉग यहाँ पर एंड होता है। जो यहाँ तक वीडियो देखो उसको दिल से शुक्रिया। और कमेंट में करके अब कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताना गाइस, हमारा ये कैसा लगा। हमारा जो प्रोग्राम रखे, जो हमारे डीजे का सेटअप था, क्या था, जो भी कुछ हम लोग कीजिएगा इस पूरा कमेंट में बताना कैसा लगा था। और ब्लॉग कैसा लगा आपने कमेंट अपनी राय बताना। और देखो लोग इधर क्या बोलते, आप लोग से पहले आ गए। ये लोग हम लोग से पहले इन लोग आ गए इधर पे। आप लोग इतना चूप के आ रहे, हम लोग स्लो आ रहे थे, हम लोग भी तेजी आ रहे थे। हम लोग खतरों के खिलाड़ी पर चलो गाइस आपको मिलता हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। जब तक टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखना। सो वही फैम ब्लॉग।